देखो, मैं एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्टर किलर हूँ और आज मेरे को एक कॉन्ट्रैक्ट आया है कि कल मॉर्निंग में प्राइम मिनिस्टर इस शहर में आने वाले हैं और इनके आने से पहले मुझे ट्रेन के सहित उनको मार देना है। और रात होते ही मैं रेलवे स्टेशन आ जाता हूँ और ट्रेन की पटरी पर अच्छे से बॉम्ब को फिट कर देता हूँ। और मैं बॉम्ब को छुपा ही रहा था, तभी पुलिस वालों को पता चल जाता है और वो मेरे को आकर गिरफ्तार कर लेते हैं। अरे यार, प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं, मुझे जल्दी से उनकी सिक्योरिटी में वहाँ पर जाना पड़ेगा। अरे ये क्या, कमिश्नर सर का कॉल। अरे लक्ष्य, प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं और वहाँ पर एक अपराधी ने बॉम्ब लगा दिया है, जल्दी से जाकर उसे डिफ्यूज करो। जिसके बाद मैं सीधा रेलवे स्टेशन की तरफ जाने लगता हूँ और थोड़ी देर में वहाँ पर पहुँच जाता हूँ। और तभी मैं हर जगह बॉम्ब ढूंढने लगता हूँ और थोड़ी देर बाद रेलवे ट्रैक की मिट्टी हटाने के बाद बॉम्ब मिल जाता है। जिसके बाद बॉम्ब को फोन से कनेक्ट करके उसे ब्लास्ट कर देता हूँ और बिना किसी खतरे के प्राइम मिनिस्टर अपने यहाँ आ जाते हैं। बाकी तुम लोग लाइक